स्पार्क प्लग या कोयल में पानी कार वॉश के बाद सबसे आम कारण होता है। स्पार्क प्लग या कोयल में पानी जाना। कार वॉश के बाद सबसे आम कारण स्पार्क प्लग या कोयल में पानी पानी जाने से स्पार्क नहीं बनता, इंजन मिसफायर करता, गीला एयर फिल्टर, हवा नहीं जाती, इंजन घुटता है। एयर फिल्टर धूप में सुखाएं या नया लगाएं। इंजन को 10-15 मिनट तक गर्म चलाएं, नमी सूख जाएगी। ध्यान रखें, अगली बार हाई प्रेशर से सीधे इंजन पर पानी न डालें। अगली बार इंजन पर डायरेक्ट हाई प्रेशर से पानी न डालें।